ये है क्या? ये यहाँ के समुद्री जीवों के जहर का मिश्रण है, जिसका असर मैंने 100 गुना बढ़ा दिया है। अब तू यहाँ से हिल भी नहीं पाएगा। और इसी के साथ मेरी जीत हुई। मगर लाडले हवा में ठाए रखे छोरा किसे ते डरता ना, आंगली हवा में ठाए रखे छोरा